आपके पास आईक्यू का कोई सा भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप कैमरा शटर साउंड टर्न ऑफ कैसे कर सकते हैं? यहाँ पे आप फ़ोटो क्लिक करते हैं कभी भी तो यहाँ पे एक साउंड आता है। फ़िलहाल के लिए मैंने बंद कर रखा है, मैं ऑन करके दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे मैं फ़ोटो क्लिक कर रही हूँ, आपको साउंड सुनाई दे रहा है। तो ये जो साउंड है, इसको बंद करने के लिए आप सेटिंग पे जब क्लिक करेंगे, आपको मोर सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, सेलेक्ट कर लेंगे। शटर साउंड का ऑप्शन है, इसको बंद कर लेंगे और इसके बाद बैक कर लेंगे। तो यहाँ पे कोई भी साउंड नहीं आ रहा, देख सकते हैं, ठीक है? और इसी की जगह एक ऑप्शन और मिल जाता है शटर का, जैसे इस पे क्लिक किया, फ़ोटो में शटर का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप यहाँ पे खुद से सेल्फी वगैरह लेते हैं, तो वॉइस आप ऑन कर सकते हैं। तो जैसे आप बोलेंगे चीज़, तो साउंड सुन के ये कैप्चर करके फ़ोटो दे देगा आपको। बैक कर लेंगे, तो देख सकते हैं, चीज़, फ़ोटो क्लिक हो गई, चीज़, फ़ोटो क्लिक हो गई। यहाँ पे ये माइक्रोफ़ोन ऑन है आपका, इसीलिए ये ऐसे करके मूव कर रहा है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे शटर की सेटिंग कर सकते हैं। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। वीडियो पसंद आए लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और शटर साउंड आपको तब ऑन रखना है अगर आप यहाँ पे टाइमर का यूज़ कर रहे हैं सेल्फी लेने के लिए। 3 सेकंड का टाइमर है, तो तभी पता चलेगा ना कि 3 सेकंड हो चुके हैं कंप्लीट, फ़ोटो क्लिक हो रही है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।